दोस्तों आइए जानते हैं सूखी खांसी से छुटकारा पाने के 7 घरेलू उपाय। पहला, 3-4 भुनी लौंग चबाने से अगले ही मिनट खांसी कम हो जाएगी। दूसरा, गर्म पानी में शहद मिलाकर पिएं। तीसरा, 1 कप गर्म पानी में नींबू की कुछ बूंदें निचोड़कर इसे घूंट-घूंट कर पिएं। चौथा, काली मिर्च की चाय या काढ़ा पीना चाहिए। पांचवा, 1 चम्मच सरसों के बीज को 1 कप गर्म पानी में डालकर पिएं। छठा, आधा कप उबले पानी में चुटकी भर हल्दी, पीसी काली मिर्च डालकर चाय की तरह पीजिए। सातवां, नमक के पानी से गरारे करने से बलगम साफ हो जाती है और सूखी खांसी से छुटकारा मिल जाता है।